ऑटो एक्सट्रीम पे स्वागत है दोस्तों। मारुति सुजुकी स्विफ्ट डीजल इंजन है और आप देख सकते हैं 2 लाख तकरीबन चलने वाली है, मतलब थोड़ा कम है। और अभी दोस्तों यहाँ पे आप इसका इंजन नॉइज़ है वो सुन सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों बड़ा मतलब रेगुलर आता ही है। इसका जो टाइमिंग चेन है वो कम लाख या 1.25 लाख तकरीबन किलोमीटर के आसपास उसको रिप्लेस करना पड़ता है पूरा सेट। लेकिन कस्टमर से बात किया तो अभी बोला है कि आज तक तो उसका जो टाइमिंग किट है वो कभी हमने चेंज नहीं करवाया है। तो दोस्तों मोस्ट ऑफ साउंड तो हमें टाइमिंग का ही लग रहा है। वैसे बहुत सी चीज़ आता है, जो उसका HLA रहता है उसका भी आवाज़ लगता है। कभी कभी जो फ्यूल इंजेक्टर जो रहता है हमारा नीडल सेम नॉकिंग करता है तो भी ऐसा ही कुछ आवाज़ आता है। लेकिन अभी दोस्तों हम उसका टाइमिंग खोलेंगे पहले, और उसको दोस्तों खोलने के लिए सबसे पहले दोस्तों उसका जो टाइमिंग है उसको लॉक करना पड़ता है। उसके बाद ही हम उसका जो टाइमिंग चेन है उसको देखने के। तो यहाँ ऊपर कैम को यहाँ से लॉक किया है दोस्तों, हमने टाइमिंग मिलाया है सबसे पहले। उसका भी मैंने दोस्तों अलग से वीडियो बनाया है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से देख लेंगे। और दूसरा यहाँ नीचे जो हमारा क्रैंक शाफ्ट रहता है उसका टाइमिंग दोस्तों यहाँ से लॉक होता है, आप देख सकते हैं। 5 mm का एलेंग की पाना है वो फ्लाईव्हील के बीच हल्का सा कट दिया है दोस्तों, वहाँ पे डाल के हम उसको लॉक कर सकते हैं। तो नीचे क्रैंक लॉक कर देना है और ऊपर दोस्तों कैम लॉक करवाना है। कैम दोनों साइड दोस्तों लॉक होता है, आगे और पीछे। वो आपको अलग से वीडियो में मैं दिखा दूंगा, दिखाया है मतलब मैंने अपलोड किया ही हुआ है। और दोस्तों ये मेन पुली का जो बोल्ट है, क्रैंक पुली, उसको खोलने के लिए दोस्तों बाकी बोल्ट की तरह नहीं है, इसमें थोड़ा अलग है। और उसका टूल्स भी दोस्तों अलग है। E20 करके कुछ आता है, इस तरह सा फ्लावर टीथ रहता है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इसको खोलने के लिए बाकी बोल्ट जैसे हम खोलते हैं उसी वैसे नहीं खुलेगा, इसको टाइट करेंगे तभी जाके ये खुलेगा। मतलब इसको क्लॉकवाइज घुमाना है हमें, तभी जाके ये खुलेगा। तो अभी दोस्तों पूरा खोल के मैं आपको दिखाता हूँ, वीडियो लंबा नहीं करूँगा। अभी दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा बहुत ही लंबे समय तक शायद ऑयल भी नहीं चेंज किया होगा, तभी जाके इतना ख़राब कंडीशन इसका है। और उसका जो टाइमिंग चेन है वो भी बहुत ही लूज़ हो गया है। बाकी वैसे दिखने में तो हमें चेन सही लगेगा, लेकिन उसको हम जब खोल के नया वाला चेन है उसके साथ हम कंपेयर करेंगे तब भी आपको पक्का मालूम पड़ेगा। उसका वीडियो मैं आपको लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये गैप है ना, बढ़ जाता है समय के हिसाब से वो खींचता है, इसीलिए वो बढ़ जाता है, ठीक है। उसकी वजह से मतलब दोनों ऊपर और नीचे वाला जो पुली है वो चक्कर मतलब वो खींच जाता है। ये गाइड है उसमें भी बहुत ये प्लास्टिक मटेरियल बेस रहता है, तो चेन को टाइट रखने का काम इसी का है। तो यदि चेन घिसेगा तो साथ में ये भी घिसेगा, आप देख सकते हो घिसा हुआ। तो मतलब सिर्फ टाइमिंग चेन नहीं बदलना है दोस्तों, टाइमिंग का काम कर रहे तो पूरा किट ही उसका बदलना है, ठीक है। तो 2 गाइड आया है टाइमिंग किट में, चेन है, टाइमिंग एडजस्टर जो चेन को टाइट रखता है ऑयल प्रेशर के हिसाब से, तो एडजस्टर, ये गाइड आप देख सकते हैं घिसा हुआ। तो सब चीज़ दोस्तों साथ में ही बदलेंगे तभी जाके हमें प्रॉपर रिजल्ट मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों ये टाइमिंग चेन है, ये भी खींचता है। मतलब दिखने में तो मैंने पहले बताया वैसे ही कि उसमें मालूम ज़्यादा नहीं रहेगा, लेकिन नया और पुराना चेन का कंपेयर करेंगे तो हल्का सा ये थोड़ा बहुत लंबा आपको दिखने को मिलेगा। बाकी उसके बीच का जो गैप है थोड़ा बहुत तो खींचता ही है, क्योंकि अभी 2 लाख किलोमीटर चलने पर आई है गाड़ी। तो जाहिर है कि और लंबे समय तक ऑयल भी कस्टमर ने नहीं चेंज करवाया है, तो उसके वजह से ये सब जल्दी से ख़राब होता है। और दूसरा ये दोस्तों एडजस्टर है, वैसे खोलते समय थोड़ा सब अलग हो गया था। बाकी मेन चीज़ दोस्तों ये पाइप है, ये पाइप अभी लॉक है दोस्तों, उसको अच्छे से क्लीन करना है और उसको चालू करना है। मतलब ऑयल जो टाइमिंग चेन के ऊपर यहाँ से गिरता है वो भी से बंद हो गया और उसकी वजह से ये चेन ज़्यादा जल्दी खींच जाता है, ठीक है। तो उसको अच्छे से क्लीन करना है, अंदर से कचरा सब निकाल के हवा से डीजल से मार के उसको अच्छे से क्लीन करेंगे, ठीक है। मेन काम दोस्तों ये, यदि ये साफ़ नहीं होगा तो नया वाला चेन भी जल्दी खींच जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रहे, खोलो टाइमिंग का काम कर रहे तो सभी एक एक पार्ट्स पे अच्छे से साफ़ सफाई करके लगाना है। अभी दोस्तों ये पूरा टाइमिंग किट है, इना कंपनी का आफ्टर मार्केट है,
क्वालिटी अच्छा आता है। आप देख सकते हैं इसमें 2 गाइड, क्रैंक पुली, कैमशाफ्ट का पुली मतलब चक्कर, टाइमिंग चेन और एडजस्टर सभी चीज़ दोस्तों साथ में ही रहता है। और सभी चीज़ दोस्तों स्टेप बाय स्टेप लगाना है कैसे, उसका मैं आपको आई बटन पे लिंक दे दूंगा और डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप देख लेंगे। वीडियो में लंबा नहीं करूँगा, गाड़ी स्टार्ट करके दिखाता हूँ। अभी दोस्तों कंप्लीट टाइमिंग लगा दिया है अच्छे से, सब कुछ बढ़िया, और ऑयल भी फिलअप कर दिया, चैम्बर भी। गाड़ी स्टार्ट करता हूँ और आप साउंड सुन सकते हैं इंजन का। अभी आप देख सकते हैं पहले जो टाइमिंग चेन का जो आवाज़ था वो चला गया है। हल्का सा दोस्ती गाड़ी ठंडा है, इसीलिए जो थोड़ा नीडल है इंजेक्टर, फ्यूल इंजेक्टर, उसका थोड़ा नॉकिंग आता है, ठीक है। लेकिन गाड़ी जैसे ही हीट होगा मतलब गर्म होगा नॉर्मल टेम्परेचर पे, उसके बाद ये साइलेंट हो जाएगा, बाकी कोई भी नॉइज़ नहीं है, ठीक है। चलिए थैंक यू दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो लाइक करिए, शेयर करिए।